गाइस कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब लोग फ्रेश हो गए। हे गाइस, आज हम लोग आपको बताएंगे एक सरप्राइज। तो गाइस हम लोग सरप्राइज आपको बताएंगे नहीं, चलिए गाइस वो देखिए, ये एक पिंजड़े में तोता है। तोता कितना प्यारा है गाइस। ये उड़ा नहीं था जब हम लोगों ने निकाला। गाइस ये देखिए, इसमें दो छोटे छोटे मोती जैसे तोते के बच्चे हैं, रिंग नेक। गाइस देखिए, दिखाते हैं गाइस। गाइस ये आपको दिख रहे होंगे कितने प्यारे हैं गाइस, लेकिन अभी ये ऐसा लग रहा है अंडे से अभी अभी हुए हैं। गाइस 2-3 दिन के ही तो हैं ये, और छोटे भी बहुत हैं। भैया इंट्रो दीजिए। तो गाइस आज की वीडियो के इतना रखते हैं। वीडियो पसंद आई तो एक लाइक जरूर कर देना, और चैनल पे तो सब्सक्राइब कर देना। तो आज कितना है, बाय बाय। बाय गाइस।